एक जमाने ऐसा था मेरे पास एग्रीकल्चर मिनिस्टर की जिम्मेदारी दस साल थी तो मैंने ध्यान दे दिया इस काम ज्यादा जैसे मैंने रातू भवन में जाकर सुखद ले ली एग्रीकल्चर मिनिस्टर की घर में वापिस आ गया पहली फाइल सामने आ गई और एग्रीकल्चर सेक्ट्रेटी फाइल लेके के सामने आ गए मैंने देखा फाइल क्या है फाइल में लिखा था देश का अनाज का स्टॉक तीन महीने का है इसमें जल्दी से जल्दी इम्पोर्ट करने की आवश्यकता है और इम्पोर्ट नहीं करेंगे विदेश से नहीं जाएंगे तो तीन महीने के बाद इस देश में भूख वाली होगी बड़ा तो दुखी था हिंदुस्तान एग्रीकल्चर कंट्री और अनाज की समस्या हल करने के लिए अमेरिका से अनाज मांगने की जरूरत मेरे ऊपर आ गई ये बात ठीक थी कोई चॉइस नहीं था हमने विफल किया मगर ये चैलेंज मैंने स्वीकार किया और दो साल के बाद देश की स्थिति बदली देश की स्थिति अच्छी बदली किसानों को अच्छी कीमत दे दी अच्छा सीज दे दिया नई नई इसमें जो इन्वेस्ट करके इसमें काम करने वाले साइंटिस्ट थे उनको इनक्रेज किया और उनको इनक्रेज करके उनको खून ही ताकत देकर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कैसा जाएगा इस पर ध्यान दे दिया और इसी वजह कि जो उस देश विदेश से अनाज आता था वो देश दुनिया का दोनों वर्ग का एक्सपोटर बना और आज चाहे गेहूँ हो चाहे चावल हो चाहे चीना हो चीनी हो आज दुनिया में एक या दो नमन का उत्पादन करने वाला देश भारत है यह हो गया इसमें कामयाबी हुई बागवानी एक जमाना ऐसा था किसी ने ऑरेंज खरीदा या दूसरा फल खरीदा तो फल से फूसते थे घर में कोई व्यवहार है जब कोई व्यवहार होता था सब खरीदने की एक आदत हम लोगों को थी और हमने हॉर्टिकल्चर मिशन नाम के की एक ऑर्गेनाइजेशन शुरू की यहाँ से शुरू की औरजंगाबाद से औरंगाबाद और जाना तो जो एरिया में आता मौसमी को क्या कहते हैं मौसमी वहाँ मेरी अच्छी खेती थी वसूली की और वो देखने के बाद यहाँ हो सकता है तो खुद से छ्यू नहीं हो सकता और बाद में देश में क्यों नहीं हो सकता देश की जिम्मेदारी मेरी कंदे से और आज दुनिया में बागवानी आयसन के बारे में हिंदुस्तान का नंबर दूसरा है इतना बड़ा प्रोडक्शन आज हम लोगों ने किया किसानों ने मेहनत उनकी फसलों की अच्छी कीमत ये देने के बाद क्या परिवर्तन हो सकता है ये देश में हम लोगों ने देखा किसानों ने ये फायदा उसे की थी और इसके कई बातें ऐसी है कि ये किसान में आई है नई बातें लिखने की सूचना कई साथियों देती है आज देश की स्थिति बदली है यहाँ चुनाव की बात की गई क्या स्थिति थी चार महीने पहले पाँच महीने पहले जब चुनाव की परिस्थिति थी, थी कि देश के प्रधानमंत्री उनके साथ ही क्या बातें लोगों के सामने रखते थे रखते थे कई ऐसी बातें रखते थे कि देश के हितों की रक्षा इसमें होती नहीं थी कई उनके साथियों ने कई जगह पर हेराम का उनका साथी था <coughs> उन्होंने बंगलोर में कहा कि हमें चार सौ फास्ट सीट चाहिए क्योंकि हमें परिवर्तन फर्योस्त, परिवर्तन करना है संविधान में इस संविधान में बदलाव करना हो तो नरेंद्र मोदी जी के हाथ में चार सौ से ज्यादा सीट की आवश्यकता है <coughs> ये बात उन्होंने कही थी उनके कई साथियों ने ऐसी की थी और ये बात सीधे सामने उनकी तैयारी थी कि देश के संविधान जब बाबा साहेब अम्बेडकर ने दी कि देश के हर आदमी का अधिकार इसमें था इसमें परिवर्तन करना चाहते थे और इसीलिए उनको चासूसी थी ये स्थिति देश के लिए फायदेमंद नहीं थी और मुझे खुशी है कि देश की जनता ने ये संविधान की बदलाव लाने की बात की गई जिन लोगों ने उनको समर्थ सिखाया इसलिए हो गया आज हम देखते हैं से कई लोग जिनके हाथ से देश की हुकूमत है उनकी सोच में बदलाव नहीं आया दो तो चार दिन फैले आठ दिन फैले अमित शाह हो उन्होंने मेरे ऊपर अटैक किया मेरे बारे में कुछ बातें कही गई उन्होंने कहा कि देश के जितने भ्रष्टाचारी है उनके सूबेदार है अजीब बात है जो आज भी आज देश का होम मिनिस्टर है होम मिनिस्टर ऐसा आदमी है कि जब गुजरात में थे वहाँ कानून का गलत इस्तेमाल किया इसके लिए सुफीम कोर्ट ने उनको गुजरात से तरी किया था जो आदमी जिसे सुफ्रीम कोर्ट ने तजी किया था वो आज देश की रक्षा करने की या देश के होम की जिम्मेदारी लेकर आज दे गए अब इसलिए हम कहाँ जा रहे ये सोचने का ये समय आज जिस तरह से इन लोगों के हाथ से हुक्म से ये कदम उठा रहे मुझे लगता है कि हम लोगों को हमेशा सोचना होगा ध्यान देना होगा नहीं तो इस देश को गलत रास्ते भर देने का काम आज के हुकूमत में बैठे वाले लोग सौ प्रतिशत करेंगे और इन सब बारे में हम हाँ लोगों को ध्यान देना होगा अभी मैं कोई ज़्यादा समय लेना नहीं चाहता हूँ इतना ही कहता हूँ कि ये किताब तैयार हुआ किताब की जिम्मेदारी जो ली थी उन्होंने अच्छे तरीके से यहाँ ली और जिस बारे में आपने कई किताब के बारे में बातें चाहे से सब चौहान हो बाकी साथियों से सुनी इसमें कोई सुधार करने की आवश्यकता है नई सिथी फायदा जो हुई है वो लिखने की आवश्यकता है मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि शेर साहब जी चौहान और उनके साथियों के साथ बैठ कर इसमें जो कोई सुधार करने की आवश्यकता हम जरूर करेंगे मुझे खुशी है कि अन्य भाषा में इसका ट्रांसलेशन हुआ है आज उर्दू में हुआ मैं तो उर्दू पढ़ नहीं सकता मगर तो उर्दू समझ सकता हूँ और इसे कम से कम समझने वाले भाषा में ये किताब यहाँ आ गया और जिसकी जिम्मेदारी जो हमारे साथियों ने ली थी इन सभी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ एक ही बार जाते जाते तो कहना चाहता हूँ तो ने यह कहा कि हम शरद पवार की उंगली पकड़कर आए ये बिल्कुल मानता नहीं हूँ क्योंकि एक दिन नरेंद्र मोदी ने एक स्वीप में ऐसा कहा था कि शरद पवार की उंगली नहीं मैं राजनीति में आया इसलिए सबसे तो मेरा मुझे मेरे उंगली पर मेरा पूरा भरोसा है मैं किसी के हाथ से उंगली नहीं दूंगा ठीक है अब बहुत बहुत